गंगा के भी होंगे दर्शन। इस वक्त की बड़ी खबर कानपुर से, चिड़ियाघर के दर्शकों को अब गंगा के भी होंगे दर्शन। यूपी वन विभाग ने मिलकर जू में बनाया अनुभूति केंद्र बनाया, माफ कीजिएगा, अनुभूति केंद्र का कल मंत्री द्वारा करेंगे उद्घाटन। जू में लाई गई 3 नई बैटरी गाड़ियों को भी मंत्री दिखाएंगे हरी झंडी। तो फिलहाल जू में 3 बैटरी गाड़ियों को भी लाया गया है, जिन्हें मंत्री जी कल हरी झंडी दिखाएंगे। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, चिड़ियाघर के दर्शकों को अब गंगा के भी दर्शन होंगे। यूपी वन विभाग ने मिलकर जू में बनवाया अनुभूति केंद्र का कल मंत्री द्वारा उद्घाटन होगा। आपको बड़ी खबर कानपुर से बता रहे हैं, चिड़ियाघर के दर्शकों को अब गंगा के अनुभूति का दर्शन होंगे। यूपी वन विभाग से मिलकर आपको बता दें, अनुभूति केंद्र का कल मंत्री दारा सिंह उद्घाटन करेंगे। जू में लाई गई 3 नई बैटरी गाड़ियों को भी मंत्री दारा सिंह हरी झंडी दिखाएंगे। और बुलंदशहर से आपको